شہنشاہ شہباز کو یہی دھوک تھی کہ شہر فتح ہو جائے, ملک فتح ہو جائے, جہاں چھپ جائے. تباہی اور بربادی کے درندے آتے ہیں جب یہ تو رونتے پھانتے ہوئے, گھروں کو جلاتے ہوئے, معصوموں پر بجلیاں گراتے ہوئے, قتل و خون کے دریا بہاتے ہوئے, آندھی اور طوفان کی طرح آگے ہی بڑھے جاتے ہوئے. لیکن ان کی لگائی ہوئی آگ میں سے آہیں اٹھتی ہیں, دھواں بنتا ہے, بددعائیں اٹھتی ہیں, چیخ و پکار بن کر اندھیرا چھا جاتا ہے. اور اس سے پہلے کہ کوئی ان کا مقابلہ کرنے کو اٹھا ہو, یہ چھا گئے ہوتے ہیں چند میلوں زمین پر, چند شہروں پر, شہنشاہ عالم شہباز کی طرح جس کا قبضہ یاقستان پر ہو چکا تھا. شہنشاہ عالم شہباز آدم کے حضور میں یاقستان کا ستار سردار کا سرنگو ہے. یاقستان فتح. سردار خان, ہمارے قدموں میں سر جھکا کر تم نے عقل کا ثبوت دیا, ہم خوش ہیں. شکریہ عالم بنا. آجی جا, یاقستان کے کچھ قیدیوں نے بغاوت کرنے کی کوشش کی ہے. بغاوت مجھے اجازت دیجیے عالم بنا, تاکہ میں ان لوگوں کو سمجھا سکوں ایسی حرکت حماقت ہے. اور اگر وہ نہ سمجھے تو رقیب ہاں علی جا, ہمارا حکم ہے بتاروں سے ان کی قبر ختوائی جائے. جی, اور انہیں زندہ دفن کر دیا جائے. حکم شہنشاہ شہباز, اپنی اپنی قبریں خود کھولو اور زندہ دفن ہو جاؤ, خدا تمہیں جنت نصیب کرے. تعلیم سزا موت کا دیتا ہے, دعا جنت کا دیتا ہے. قبر کھودو بھائی, قبر کھودو. وہی حیرت کا مقام ہے, خود اپنی قبر کھودتا ہے اور ہنستا ہے. پٹھان کے واسطے یہ موت غلامی سے بہتر ہے. ہاں, لیکن یہ خوشی کیسی قابل خان؟ دیکھو بھائی, سچا پٹھان امید کا دامن آخری وقت تک اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑتا. ہاں, دیکھو جب وہ لوگ لڑائے گا نا تو ہم لوگ یہ ہو جائے. ہاں کھوتا ہے, کھوتا ہے, جلدی کرو. خدا تمہیں جنت نصیب کرے.
یہ زمین ہماری ہے یہ ملک ہمارا ہے ہمارے پاس تھوڑے سے ہتھیار ہیں لیکن ملک کے اصلی ہتھیار تم ہو ہمارا ہر بچہ سپاہی ہے اور ہر ماں شیرنی دشمن کا جینا حرام کر دو لڑو جب تک تمہارے دم میں دم ہے لڑو شہباز کی فوجی زندہ مردہ آپ کے سامنے حاضر کر دیا جائے گا شاباش ہلاکو لیکن ہم تمہارے ساتھ ہوں گے آپ کا حکم سر ان کو ذرا اور نزدیک آ جانا تیار کابلی خان وہ دیکھو کابلی خان شہباز خود کابلی خان کو گرفتار کرنے کے لیے جال بچھا رہا ہے یاکستان تو گیا اب کوہستان کا باری ہے ایک بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی کہ کوہستان کے سردار ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے کیا کر رہے ہیں آداب ابا حضور بیٹا ہلاکو کابلی خان کہیں نظر آیا نہیں ابا حضور کہیں نظر نہیں آیا میں جانتا تھا وہ بزدل ہیں وقت آنے پر تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کابلی خان بزدل ہے یا بہادر شہباز آگے بڑھتا جا رہا ہے یاکستان پر اس کا قبضہ ہو چکا ہے ہمیں چھاوی آرگن کو مضبوط کرنا ہوگا ہمارا کوہستان کی آزادی خطرے میں مالی جا کابلی خان آپ کے حضور میں پیش ہونے کی اجازت چاہتا ہے کابلی خان ہم اس سے ضرور ملیں گے اسے اندر آنے دو
کابلی خان سردار کوہستان کی خدمت میں آداب بجا لاتا ہے. تسلیم کابلی خان, ہم تمہارے بارے میں سن چکے ہیں. کہو. شہباز کے حملے سے آج جو ہماری حالت ہے وہ آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے. مجھ سے جہاں تک ہو سکا میں نے شہباز سے ٹکر لینے کی کوشش کی. میرا ارادہ تھا کہ یاکستان اور سارا قبائلی علاقہ آزاد کرا کے رہوں گا, لیکن اب شہباز کی فوجی طاقت کا صحیح اندازہ لگاتے ہوئے مجھے یقین ہو چکا ہے کہ یہ کام اکیلے مجھ سے اور میرے ساتھیوں کے بس کا نہیں ہے. اس کے لیے ایک بہت بڑی فوجی طاقت کی ضرورت ہے. لہذا میں سردار کوہستان کی خدمت میں فوجی طاقت کی مدد کے لیے حاضر ہوا. سردار کوہستان کو معلوم ہونا چاہیے کہ خطرہ کوہستان کو بھی ہے. اگر شہباز جلد ہی روکا نہ گیا تو یہ خطرہ بڑھتا ہی جائے گا. سپہ سالار جنگ بہادر, تمہاری کیا رائے ہے؟ میری رائے میں ہمارا اور کابلی خان کا مقصد ایک ہی ہے. اس لیے بجائے اس کے کہ ہم کابلی خان کو مدد دیں اور الگ الگ ایک ہی مقصد کے لیے لڑا جائے, بہتر یہ ہوگا کہ ہم کابلی خان اور اس کے ساتھیوں کا اپنی فوج میں بھرتی کر لیں. ہمیں کابلی خان جیسے سپاہیوں کی ضرورت ہے. یہ صحیح ہے. کیوں کابلی خان؟ مجھے کوئی اعتراض نہیں, لیکن ساتھیوں کے لیے مجھے ان سے مشورہ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. دوستو, ہم ملک کے معمولی سپاہی سے ہیں, لیکن جب کوہستان کی ساری فوج ہمارے ساتھ ہوگی تو ہم شہباز کا ٹیک کا مقابلہ کریں گے. کوہستان کے سرداروں کے سامنے ہمارا سر کبھی نہیں جھکے گا. تو پھر ہم کو چھٹی, ہم ادھر سے جائیں. کابلی خان, یہ غداری ہے اور غداری کی طرح نہیں. شیر بھائی, غداری کی سزا موت ہے. ٹھیک, یا تو تم ہم کو جانے دو یا یہی ختم کر. کابلی خان, تم جا سکتے ہو میرے دوست, تمہیں کوئی نہیں روک. غازی تو شاید اب سفر نہیں کر سکتے. تم میرا گھوڑا لے جاؤ, جب ٹھیک ہو جائے گا پہنچا دوں. بہت بہت شکریہ عزیز خان. خدا حافظ. خدا حافظ. خانہ کہاں ہے؟ جہاں صفائی جاتا ہوا نظر آیا, بس وہی کعوہ خانہ ہے.
हम भी वही जा रहे हैं, चला हमारे पीछे। जावर खान बहुत अच्छे हाकम हैं, काम लेते नहीं और कहते हैं कि जवानों ऐश करो। कल यानी सब कुछ हो जाने के बाद मुझे धोखा नहीं देंगे। वाह जावर खान वाह, मुझे तुम्हारी साफ बोल पसंद है। क्या नुक्ते को पकड़ा रफी खान, जो कदम उठाने पर तुम्हारे शहनशाह ने हमें मजबूर किया है उसमें वैसे भी हमारी तबाही के इम्कान जरूरत से ज्यादा। पठान कौम जो गद्दारों के साथ सलूक करती है, शहनशाह शहबाज इससे गाफिल नहीं। हम इस बात का कैसे यकीन कर लें इसमें शहनशाह की कोई चाल नहीं। ए मियां यहाँ ये जी, आपने मुझसे कुछ कहा? जी हाँ, ये कैबा खाना है या शराब खाना? जी ये कैबा खाना भी है और शराब खाना भी है, बताइए क्या खिदमत करो आपकी? इसका मालिक कौन है? वल्ला आप तो कमाल करते हैं, मेरे चेहरे से पता नहीं चलता कि मैं इस कैबा खाना का मालिक हूँ। और हाथी में आना जावेद खान कहाँ है? इसका बोलिए मैं कुछ बहरा नहीं हूँ। ये क्या शोर मचा रखा, कौन है ये? आके मैं आला जाबिर खान की खिदमत में सिपा सालार जंग बहादुर की तरफ से हाजिर हुआ। क्या खबर लाया? कल सुबह सिपा सालार जंग बहादुर छावनी यारगंज तशरीफ ला रहे हैं। कल सुबह? जी हाँ कल सुबह। और इस नाचीज की एकाज है कि आप निजाम छावनी दुरुस्त कर लें। ये छावनी नहीं बल्कि कोई अय्याशी का अड्डा मालूम होता है और जनाब की जगह खैबर खाने में नहीं बल्कि छावनी में है। बदतमीज, अपने हाके में आला से ही मुखातिब होने की जरूरत करने वाले कौन? इस आदमी को काबली खान कहते हैं। काबली खान, काबली खान सुन, ये तो न्याय की बदतमीज मालूम होता है। हाँ जाबिर खान हमारे साथ है ना? बिल्कुल अली जा। तो इसका मतलब है कोहिस्तान में हमारा झंडा लहराने में ज्यादा देर नहीं। बात और भी आगे बढ़ जाती मगर काबली खान ने आनकर जाबिर खान को शिशबन में डाल दिया। काबली खान छावनी यारगंज में? काबली खान कोहिस्तान की फौज में भर्ती हो गया है और इस वक्त सिपा सालार जंग बहादुर के हमरा छावनी यारगंज में पहुंच गया है। तो कोहिस्तान के सरदारों को हमसे टक्कर लेने की ख्वाहिश है। रकीब खान तुम जाकर हमारे बेटे हलाकू को भेज दो। जो हुक्म अली जा। सारे कोहिस्तान में कोहराम मचा हुआ है, दहशत छाली हुई है। आखिर हमारे सिपाही कर क्या रहे हैं? सुबह सारा आप हमारे सिपाहियों के साथ नाइंसाफी कर रहे हैं। जहां भी शहबाज के सिपाहियों ने हमला किया हमारे सिपाहियों ने डट के उसका मुकाबला किया। आपका ये कहना बिल्कुल गलत है हाकिम आला।
میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ شہباز کے سپاہیوں نے جہاں بھی لوٹ مار کی ہے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے میلوں تک ہمارا کوئی سپاہی نہیں تھا. ساری سرحد پر ہمارے سپاہیوں کی حالت نہایت ہی ابتر. یہ میں ماننے کے لیے ہرگز تیار نہیں. ہم بحث کرنے نہیں چاہتے جابر خان. کوچ کو بندوبست کرو. ہم تینوں سمت سرحد کا دورہ کریں گے. شہباز کو معلوم ہونا چاہیے کہ کوہستان کی چپا چپا زمین کے لیے کوہستان کا ہر سپاہی مر مٹ سکتا ہے. بہتر ہے. شہنشاہ شہباز کوہستان کے سردار کو معلوم ہونا چاہیے کہ سپاہ سالار جنگ بہادر ہماری حراست میں ہے. اگر اس کی رہائی مطلوب ہو تو ہمارا مجرم کابلی خان ہمارے حوالے کر دیا جائے, ورنہ اس کی لاش بھی اس قاصد کی طرح روانہ کر دی جائے گی. ہلاکو بقلم خود. رضا خان یہ پیغام چھانی لے جاؤ. اور تم کابلی خان؟ ہم انشاءاللہ سپاہ سالار کو لے کر واپس آئے گا. شہزادہ ہلاکو نے پیغام بھیجا ہے کہ انہوں نے کوہستان کے سپاہ سالار جنگ بہادر کو اپنی حراست میں لے لیا. شہباز ہلاکو جیو ہزار سال جیو. باپ اور بیٹے ایک ساتھ پہلی مہم میں ہی ہمارے بیٹے نے ہمارے کلیجے کو ٹھنڈک پہنچا دی. ہلاکو ہمارا نام ضرور روشن کرے گا. ہاں ہمارے روانہ ہونے کا انتظام کیا جائے. ہم اپنے ولی عہد کو اس کارنامے کی خوشی میں خود مبارکباد دینا چاہتے ہیں. کابلی خان کی مرتبہ آپ کو یہاں کر دیا جائے گا. کچھ ارپت کیجیے گا؟ نہیں شکریہ. تکلف کی کوئی بات نہیں ہے, سارا آپ ہی کما لے. اچھا فضل کو
काबली खान, बेहतर है कि आप मेरे रास्ते से हट जाएं। काबली खान से छोड़ दो। कैदियों को रिहा करना एक अपना सिपाही का काम नहीं है, इसके लिए आप छावनी यादा जाइए। हम तुम्हें यहीं ढेर कर देंगे काबली खान। मुझसे पहले आपका वलिया ढेर हो जाएगा। जाओ। नहीं नहीं। काबली खान, जो चाहोगे पाओगे, हलाकों को छोड़ दो। काबली खान सिर्फ अपना फर्ज निभाना जानता है। चलो। सालार की जान की अवस काबली खान को मानता है और काबली खान फरार है। हमें इस बात का पहले यकीन था कि उसकी वजह से हम पर जरूर कोई आफत आएगी, और यह भी अंदाजा है कि वो किस नियत से यहां आया था। उसका यह मकसद था वो हमारे सुबह सालार को गिरफ्तार करवा दे। नहीं, आप जाबिर खान, काबली खान के बारे में तुम्हारा ये अंदाजा गलत है। और ये देखो, जानते हो ये कैदी कौन है? शहबाज को भी लिया है हलाकू। हमें काबली खान पर फख्र है। आप ठीक कहते, फख्र हमें भी है। हमारी नजरों के सामने, हमारी आंखों में धूल झोंककर शहंशाह शहबाज को बेबस और मजबूर करके काबली खान हमारे लगते जिगर को गिरफ्तार करके ले गया। रकीब खान है फ्रम पर, हम कुछ ना कर सके। इसे दिमाग कहते हैं। हम काबली खान को डांट दिए बगैर रह नहीं सकते। वजह है आलीजा, दिमाग की टक्कर दिमाग से ली जाती है। मुझे एक तरकीब सूझी है। वो क्या? काबली खान का बंदोबस्त हो जाएगा, उसे आप मुझ पर छोड़ दीजिए। शाबाश रकीब खान। बाकी कहाँ गए? बाकी सब उधर है हुजूर। सलाम हुजूर, ये लोग यहाँ छुपे हैं। आप भाई लगे खतरे में खड़े हो। चलो, यहाँ क्यों छुपे? क्यों? मासी की पसंद नहीं? ये नजमा कानों को नहीं पाता? नहीं। तो जाओ, खड़े क्यों हो? सब जवान तो तुम्हारे घर से चले गए। खामोश। मैं तो हुजूर गए। और है क्या हुआ? कब हो गए? मगर बोलोगे भी? बर्बाद हो गया बेगम, बर्बाद। अरे आखिर बात क्या है? अगर तुम्हें पता चल जाएगा तो मैं तुम्हारे होते हुए ही रखवा हो जाऊंगा। वो कैसे? कैसे बेघर हो जाऊंगा बेगम? बेगम, मुझे तुमसे इश्क है, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अब बोलो भी। क्या बताओ बेगम, काबली खान ने फौजियों को कहवा खाने में आने की ममानियत कर दी है। कर दी? बिल्कुल। मैं तो पहले ही कहती थी, अब जाकर मना कर आ, नहीं तो कुछ तो नहीं हुआ तो क्या, मैं खुद पकड़ा कर दूंगी। हाँ नहीं बेटो, नहीं, मैं जाता हूँ जाता हूँ, मगर मेरी एक बात तो सुनो। क्या है? बात जरा खुफिया है। ओफो, हर वक्त खुफिया है, खुफिया है। दोपहर का खाना खाने की गरज हो तो जाकर काबली खान को बना कर आओ, और मैं जाकर उस मुसीबत की जड़ को काटती हूँ। हाँ मर गई है, डूबे तेरा सफीना है, यहाँ तो आ। क्यों, क्या बात है बेगम? मैंने कहा सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। मैंने कहा खुदा हाफिज। खुदा हाफिज? क्यों, कहीं जा रही हो? मैं नहीं, तुम जा रही हो, और जा रहे हैं तुम्हारे साथी रकीब। क्या बात है बेगम? क्या मिर्जा इरशाद पे कुछ तू तू मैं हो गई? हाँ हो गई है, उसे निकाल दिया है और अब तुम तीनों को निकालने वाली हूँ। क्यों, खैर तो है? खैर ही तो नहीं है, काबली खान ने सिपाहियों को कहवा खाने में आने की ममानियत कर दी। बस इतनी सी बात है? बस इतनी सी बात। अच्छा ये बताओ, रसद लेके छावनी की तरफ कब जा रही हो? जब आपका हुक्म हो। बंदी तो आपकी बांधी है,
अभी चलने की तैयारी करो। दीवार के भी कान होते हैं, आप कैसी करती हैं? हाँ दूर से, दूर से बात करो। कान में कहने की बात थी, बात ये है कि कल रात आपके चले जाने के बाद आज सुबह आपके हुक्म के मुताबिक हमारे कहवा खाने के बाहर सिपाहियों को अंदर जाने की मुमानियत है कि तख्ते लटका दिए। ठीक है, हमारे हुक्म से। अब बात यह है कि बेगम इशार खां और इशार खां रहने के बदले खुद आपका गुलाम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि अगर ये तख्ती लटकती रही तो अपना तो तख्ता यानी कि अपना तो जलाना निकल जाएगा। ठीक है, बहुत ही गौरव खौज के बाद हम आपकी खिदमत में बतौर नजराना एक अदद मुर्गा मुसल्लम चंदाने का हाजिर हुए। क्या नामाकूल बेईमान, तू कबली खान को रिश्वत देना चाहता है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं हुजूर, इस छावनी में तो हर छोटा बड़ा आपको रिश्वत देता है। अगर आपको जरूरत थी तो मुझे हाथ मार देते, मैं खुद रिश्वत देकर हाजिर हो जाता। इसमें इतना रोक करने की क्या जरूरत थी? एक मुर्ख देकर तू मेरा ईमान खराब करना चाहता है? कबूल है, मैं तो पहले ही जानता था, मगर देखो बोले दूसरे अवसर से एक एक अंडा लेकर खुश हो जाते हैं। ये तो मुर्ग है मुर्ग, और वो भी खाब याकिस्तानी। याकिस्तानी और सोहस्तानी के बच्चे, उठा अपना मुर्ग बन गया। फिर सोच लीजिए हुजूर, इस छावनी में ईमान का जो भाव है उस लिहाज से ये याकिस्तानी मुर्ग कुछ कम नहीं। अबे जाता है कि नहीं? जाता हूँ। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। और खबरदार जो इधर कभी हराम लेकर हाजिर हुआ। एक ये सब कौन है? ये सब, ये है मेरे अब्बा जान और ये है मेरा भाई, ये मेरी बेटी। बेटी? हाँ हाँ। इसका नाम क्या है? इसका नाम है हसीना। हसीना? हसीना बेटी सलाम करो। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। अंदर जाने की इजाज़त है? इजाज़त क्यों नहीं, क्यों नहीं, जाओ। शुक्रिया। अरे देखा, तुमने तो कसम पकड़ा। क्या क्या हुआ? अरे कबली खान पहले ही गुस्से में, अगर तुम लोगों को देख लिया तो मेरी तो मौत आ जाएगी। अगर वो गुस्से में है तो तुम्हारी बेगम भी गुस्से में, और उनका गुस्सा इन्होंने ठंडा किया। अरे वो कबली खान है, मेरी बेगम नहीं। वो कबली खान था तो ये हसीना है। हसीना मर गए। Oh,
हो गया तो सिपाही और तुम दोनों जेल में होंगे। अगर आपको यही मंजूर है तो हम तैयार हैं। तैयार हो तो चलो। ए तुम यहाँ खड़े क्या करते हो? निकल। क्या है हाकिम आला? इस लड़की ने यहाँ तूफान मचा रखा है। पहले तो यह कैदखाने में थी, जब मैंने वहां सिपाहियों को जाने की ममानियत कर दी तो यह छावनी के अंदर घुस आई है और यहां आकर इसने नाचना और गाना शुरू कर दिया। हमने देखा है, इसके दो साथी भी तो है ना? जी हाँ। उन्हें भी पेश करो। बहुत खूब। और देखो काबिल खान, तुम बाहर हमारे हुक्म का इंतजार करो। बहुत अच्छे। क्या नाम है तुम्हारा? हुजूर, बंदे को हसीना कहते हैं। वाकई हसीन। मैं हाकिम आला के हुजूर में आदाब बजाता था। ओ रकीब खान, बंदा परवर, हम तुमसे बहुत खुश हैं। हम तुम्हारे शहनशाह की निगाह इंतखाब की ताब देते हैं। हसीना के आने की हमें पहली खबर हो चुकी थी। ताज्जुब की बात है। ऐसी कोई बात नहीं, तुम्हारे शहनशाह के इरादों से हम गाफिल नहीं। काबली खान, काबली खान, देखो काबली खान, हमने हसीना को फौजी रकासा मुकर्रर किया है, तुम इनकी रिहाइश का इंतजाम कर दो। हाकिम आला, कह दिया। हसीना, अगर किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे इतला कर दे। शुक्रिया। चलिए खान साहब। शहनशाह शहबाज का दुश्मन हमारा दुश्मन। कितने बड़े बड़े चूहे हैं। फौजी हैं, फौजी खा जाएंगे मुझे। हाँ, हसीन लड़कियां तो इनकी मरगूब गिजा हैं। हसीन? आपकी नजर में भी मैं हसीन हूँ? वो तो सही। शुक्रिया। इसमें शुक्रिया की कौन सी बात? खान, आपके अदाओं में ऐसा भोलापन है, आंखों में उतर वाला कुर्बान हो जाने को दिल चाहता है। ए लड़की, तुम्हारी अदाओं में ऐसी चालाकी और तुम्हारी आंखों में ऐसा जादू है कि वल्लाह तुमसे फट जाने को दिल चाहता है। हाय निदान, हम तुम पर निदान, ज्यादा गुस्सा ना करो, हमें प्यार आता है। देखो हसीना, तुम किसी और को बेवकूफ बनाओ, समझे? हम जाना है। कान, इस बेकस लड़की को दो दम में छोड़ दो, पहले हमें रहने की जगह दिखाओ। रहने की जगह तो ये भी है, एक कमरा ये और एक कमरा ये। एक मेरे लिए, एक मेरे साथियों के लिए। खान, आपके ख्याल में मेरे लिए कौन सा कमरा ठीक रहेगा? यह फैसला तो तुमको करना पड़ेगा। क्यों? आपको कोई दिलचस्पी नहीं? कोई दिलचस्पी नहीं। मेरे ख्याल में ये कमरा ठीक रहेगा। हाँ। इसमें खिड़की भी है, वो इधर से आए जाए, साथियों को खबर ना हो। क्यों, क्या समझे? हम खूब समझते हैं, समझे? हाँ, हाकिम आला का हुक्म है, आप हमारे रहने का और आराम का बंदोबस्त करो। ये जगह रहने के काबिल नहीं, पहले इसे साफ करो। हा? तुम्हारे हाथों में क्या मेहंदी लगी? एक बार कहा खान, ज्यादा गुस्सा ना करो, हमें गुस्से से प्यार आता है। बोलो, सफाई से इकरार या इनकार? इनकार। तो चलो हाकिम आला के पास। खान, इधर आओ।
मेरी बाती तुम उठाओ, कुएं से पानी लाओ, मैं सफाई शुरू करती हूँ। अच्छा हसीना, कबली खान हसीना, तुम्हें ये सब करने की जरूरत नहीं, हम सब ठीक कर लेंगे। खींची खींची सी लहर सी नजर चुराई खींची सी लहर सी नजर चुराई सना जो बैठे हैं सर झुकाए सना حضرت پیر حاجی سلیم کی تم پر رحمت ہے،
तुम्हारी दो बीवियां हैं। हुजूर अभी तक तो एक भी नहीं। क्या कहते हो, अगर तुम्हारी नहीं तो तुम्हारे बाप की दो बीवियां कहां थी थी? और तुम अपने बाप की एक बीवी से पैदा हुए हो। हुजूर मजा फरमाते। हजरत सलीम हाजी जी कभी गलत नहीं फरमाते। क्या भेड़ लगा दिए भाव यहाँ पे? क्या सितारे हैं, क्या सैयारे हैं, क्या नाम है बेटा तेरा? नाम? नाम से आपको क्या मतलब? गुस्सा पेशानी पर है, मुल्क और कौम का दर्द दिल में है। नाम काबली खान, मुल्क यकिस्तान। और फरमाइए कुछ। इधर आओ बेटा। बैठो फरमाइए। जो पूछना चाहते हो बताता हूं। ओहदा और बढ़ेगा, शोहरत ऐसी जो बड़े बड़े हुक्मरानों को नसीब नहीं, इज्जत। लेकिन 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 क्या? लेकिन तुम्हारी जिंदगी में बहुत बड़ा तूफान आने वाला। तूफान? कैसा तूफान? तुम्हें खूबसूरत लड़की से इश्क होगा। अल्लाह हौल वला कुव्वता। आप भी कैसी बातें करते हैं। अल्लाह की यही मर्जी है। अल्लाह तुम तो लैला और मजनू के इश्क को मात कर दो। माफ कीजिएगा, मुझे इश्क करने की कोई तमन्ना नहीं। होगा होगा बच्चा, जरूर होगा। शोहरत ऐसी जो बड़े बड़े हुक्मरानों को नसीब नहीं, इज्जत। लेकिन तुम्हारी जिंदगी में बहुत बड़ा तूफान आने वाला। तुम्हें खूबसूरत लड़की से इश्क हो, तुम तो लैला और मजनू के इश्क को मात कर दो। नहीं, ये सब बकवास। हसीना तुम इस वक्त यहां क्यों आई? राजीव बंधु जी आपसे एक सवाल कर सकती है? कहिए। कल रात मेरी जमी हुई महफिल से आप उठकर क्यों चले गए? मैं? लेकिन आप मेरी कोई हाकिम तो नहीं कि मैं आपके सारे सवाल का जवाब दूं? हाकिम नहीं, लेकिन पत्थर भी नहीं। मैं समझा नहीं आपका मतलब। भरी महफिल से यूं उठकर आपने मेरी तौहीन की। मुझे हक है कि मैं आपसे पूछूं क्यों? हसीना मैं एक सिपाही, मामूली सिपाही। रक्कासाओं की महफिलों के आदाब मैं नहीं जानता। ये समझकर भी कि आपने किसी के दिल को चोट पहुंचाई, आप कह नहीं सकते कि मैं शर्मिंदा हूँ? शर्मिंदा? मुझसे शर्मिंदगी का इतराफ करा कि तुम्हें क्या मिल जाएगा? सुकून, चैन, शायद रात की नींद। ठीक, अगर मेरी वजह से तुमको तकलीफ पहुंची है तो मैं शर्मिंदा हूँ। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। लेकिन अब जाओ यहाँ से। रात को इस तरह मेरे कमरे में चले आना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। वो साथ के लिए माफी की ख्वाहिश का है। माफ किया। तुम जाती क्यों नहीं? देख रही हूँ। क्या आपको मुझसे डर लगता है? डर? और तुमसे? तुम्हारी हस्ती क्या? अगर मैं चाहूँ तो एक खास से तुम्हारा गला दबा दूँ। इतनी नफरत है मुझसे? देखो हसीना, मुझे तुमसे कोई नफरत कोई डर नहीं है। मेरे जज्बात का तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। जाओ जाओ यहां से जाओ। तुम हंस क्यों रही हो? डर और नफरत दोनों बोल रहे हैं, शायद इनके पीछे कोई और भी जज्बा पोशीदा है। अच्छा शर्बा है वालेकुम अस्सलाम। क्यों काबली खान, परेशान मालूम होते हो? जी हाँ पीओ, मुझे आग लग चुकी है, धुआं साफ दिखाई दे रहा। लेकिन ये आग बुझेगी कैसे? बुझेगी नहीं, ये आग और भड़केगी। जाओ, वो इंतजार कर रहा है।
जल्दी जाओ। तुम्हारी हरकत है, किसने कहा था तुमसे कमरा सजाने के लिए? दिल में औरत को दिल हमेशा घर बसाना चाहता है। हसीना, आखिर तुम चाहती क्या हो? जो मेरी तकदीर में है। शायद आपका गुस्सा, मैंने पहले ही दिन कहा था ज्यादा गुस्सा ना करो, हमें प्यार आता है। तुम्हें अपने प्यार की मश्क करने के लिए इस छावनी में सिवाय मेरे और कोई नहीं मिलता? हाँ, सितम ये है कि ये दिल इसके इस छाव में सैकड़ों दीवाने हैं, लेकिन ये है कि उसी की तरफ चीखता है जो उसे ठुकराता है। लड़की, तू शैतान की बेटी है या कोई मोहम्मद? तुझे मुझसे डर नहीं लगता? डर? अरे हम तो आशिक है, जान हथेली के लिए गए। लो भला घूम तो, कल कह रहे थे ना चाहो तो एक हाथ से नहीं। फिर मुस्कुरा दो ना, मुस्कुराने को भी क्या दाम लगता है? हसीना, मैं यहाँ किसी पागली औरत से इश्क करने नहीं आया, बल्कि अपना मुल्क याकिस्तान आजाद कराने आया। तुम मेरी राह में हट जाओ, वरना मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। जाओ, निकल जाओ यहाँ से, चले जाओ। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। नाम की रख है खुदा के नाम के बाद, उठा
दो फिर से झटाए से आह कमली की, उठा दो फिर से झटाए से आह कमली की, बहार जलवा दिखाए खिजा की शाम के बाद, है बागे उम्मत के माली माली, है बागे उम्मत के माली माली, है बागे उम्मत के माली माली, सल्ले अल्लाह ज़ुल्फ़ काली काली, सल्ले अल्लाह ज़ुल्फ़ काली काली। और न दुश्मन रहे करीने के, कहाँ का ऐश के लाले पड़े है जीने के, न दोस्त और न दुश्मन रहे करीने के, कहाँ का ऐश के लाले पड़े है जीने के, दिलों में दाग है चेहरों पे दर्द है गम की, दिलों में दाग है चेहरों पे दर्द है गम की, इधर भी एक नजर बादशाह मदीने के, ऐ दर्दमंदों के वाली वाली, ऐ दर्दमंदों के वाली वाली, ऐ दर्दमंदों के वाली वाली, सल्ले अल्लाह ज़ुल्फ़ काली काली, सल्ले अल्लाह ज़ुल्फ़ काली काली। सुभान अल्लाह, दर्दमंदों के वाली वाली, सल्ले अला ज़ुल्फ़ काली काली। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हुजूर निगाह करम इस दर्दमंद की तरफ ही हो जाए तो है नवाज़िश। क्या सवाल है बेटा? हुजूर बीवी के जुल्म से परेशान। तुमसे मोहब्बत नहीं करती? जी नहीं बिल्कुल नहीं, बजाय मोहब्बत के वो मुझ पर हुकूमत करती है। हुकूमत? जी। ये ले जाओ और उस पे डाल देना। बहुत बहुत शुक्रिया जी। सब ठीक हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। कैसी हुकूमत करती है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे वाह क्या पहुंचा हुआ फकीर है, अभी दरवाजे के बाहर भी नहीं निकला कि मुसीबत की जड़ तक पहुंचा दिया। अगर ये तख्ती हटा दे तो तख्त मिल जाए, या अल्लाह तेरा ही सहारा है। कहो बेटा क्या तकलीफ है? पियो मुझे एक लड़की की वजह से परेशान, मैं उससे जितना दूर भागता हूं वो मेरे उतना ही करीब आती रहती है, यहां तक कि अब वो मेरे दिलो दिमाग पर भी छाने लगी। मेहरबानी करिए मुझे इस मुसीबत से निजात दिलाइए। लो बेटा ये राख ले जाओ। राख? हां बेटा, उस पे डाल दोगे तो सब मुसीबतें खत्म हो जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। या अल्लाह या अल्लाह, अगर इसे पता चल गया कि मैंने इसकी नींद खराब कर दी तो मैंने तो शाम किया। कहाँ है आप? मैंने कहा जी। जी मिर्जा जी। मिर्जा जी। अजी हुजूर। हुजूर क्या कहा? मैंने कहा। क्या कहा हुजूर? बेगम जरा फिर से तो कहो। हुजूर अजी हुजूर। बेगम ये तो मुझसे कह रहे हो ना? है आपसे नहीं तो क्या किसी और से कह रही हूँ? यकीन नहीं आता बेगम, क्योंकि आज तक मुझे किसी चपरासी ने भी हुजूर नहीं कहा। बेगम जरा एक बार फिर से कहो। हुजूर आई आई बेगम। हाँ जरा हमारे पैर तो दबा।
आप मुझसे इतने डरते क्यों हैं? मैं तो आपकी बेगम हूँ, आपकी खिदमत करना तो मेरा फर्ज है। सच्ची तो बेगम, बेगम सच्ची तो बेगम शामिल पहला। जिंदगी में पहली बार मुझे लुत्फ आ रहा है। आए मेरे पीरो मुर्शद, तुम मुझे पहले क्यों नहीं मिले? वाह वाह बेगम वाह। नहीं नहीं, मैं नमाज में ऐसा नहीं कर सकता। या अल्लाह, आप? हाँ। जाहिर किस्मत, आइए तशरीफ लाइए, बैठिए। देखते ही जाएंगे या कुछ बोलेंगे भी? आज बड़ा ताज्जुब हो रहा है। क्यों? नमाज और तुम? खुदा तो सबका एक है, लेकिन मैं तो तुम्हें शैतान का प्रस्ताव समझता था। हक है आपको। रो रही हो? नहीं तो? हसीना, आज तुम अपनी असलियत बताओ, सच बताओ कि कौन हो तुम? एक रकासा। जो तुम बनती हो वो नहीं। आप ही ने तो कहा था एक बाजारी औरत। वो तो मेरे गुस्से ने कहा था, लेकिन मेरा दिल नहीं माना। खान, आज आप दिल की बात कर रहे हैं? हाँ हसीना, आज मेरा दिल मुझे तुम्हारी असलियत जानने पर मजबूर कर रहा है। बखुदा सच बताओ। मैं मजबूर हूँ असलियत बताने से? जो जिंदगी में बसर कर रही हूँ वो करने पर। ऐसी भी क्या मजबूरी? मुल्क लूट चुका, आजाद गुलाम हो गए, अजीज व अकारब की जिंदगी खतरे में पड़ गई, औरतों की इज्जत तो इस्मत, और मैं भाग निकली। लेकिन तुमने ये जिंदगी क्यों अख्तियार की? मैं कह चुकी हूँ मैं मजबूर हूँ। और ये रकीब और यार का कौन? मेरी बदकिस्मती के साथी। अजीब बात है, इतनी हसीन होने पर भी तुम्हें कोई हाथ थामने वाला नहीं मिला? उसे कभी लालच बन जाता है। कौन सी ऐसी औरत है जो अपना घर बनाना नहीं चाहती, किसी मर्द का हाथ थामना नहीं चाहती? लेकिन मुझ जैसी मजबूर औरत का हर कोई नाजायज फायदा उठाना चाहता है, उसके अरमानों से खेलना चाहता है। किसी को उससे प्यार नहीं होता, उसे कहीं सही मर्द नजर नहीं आता, और अगर आ भी जाए वो अपना प्यार जताए तो कहलाती है बाजारी औरत। हसीना, तुम हमें शर्मिंदा कर रही हो। सच बोलने के लिए माफी की ख्वाहिशकार हूँ। हम तुम्हारी तरफ वो हाथ बढ़ाते हैं जिसकी तुम्हें तलाश है। थामो। जाने हसीना, मैं हमेशा तुम्हारे कदमों में पड़ी रहूं। मुबारक हो। आपको भी। फोन गया काम से। लेकिन ये तुम्हारा आखिरी रक्स होगा। और आपकी शान में पहना। इसके बाद तुम रक्कासा न रहोगी। अच्छा, रक्स के बाद मैं कह लगाने में मिलूंगा। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज।
छूते सर से बांधे पसर लहू मांगती है जमीने वतन चलो झूते सर से बांधे पसर लहू मांगती है जमीने वतन चलो झूते सर से बांधे पसर सर से बांधे पथर लहू मांगती है जमीने वतन चलो झूमते सर से बांधे पथर क्या हुआ मैं मर्ग की शिकस्त का
हसीना ने काबली खान को शिकस्त नहीं दी बल्कि मुझे दी। शहबाज के हुजूर में काबली खान को जब ये मालूम होगा कि हसीना एक जासूस थी, उसके दुश्मन आजम की जासूस, उसे इश्क के चक्कर में फंसा कर यहाँ तक ले आई, तो काबली खान का सर नहीं झुकेगा, मेरा सर झुक जाएगा। बुरा और बुरा क्यों? जानी हसीना, क्या हुआ इस खुशी के मौके पर खामोशी क्यों? सिपे सलार ने निकाह करने की इजाजत नहीं दी। निकाह कौन पढ़ाएगा? शहबाज। शहबाज? शहबाज का नाम सुनते ही तुम्हारा रंग क्यों साफ हो गया? खान, तुम गलत समझ रहे हो। झूठ, बिल्कुल झूठ। तुम्हारे इंसाज और तुम्हारा हाथ पाछ किया। खुदा की कसम, अगर तुम औरत न होती तो तुम्हारा गला फूट देता। बदार कहीं गई। मेरा गला घूट तू, लेकिन मुझे बदार न कहो। मैंने अपनी मीत से बदार ही नहीं की। तो फिर तुम्हारा मकसद क्या था? मुझे गिरफ्तार करवा के शहबाज के हवाले कर देना? हाँ। ये बदारी नहीं है? नहीं। क्योंकि मैं अपने मुल्क का दुश्मन हूँ, बदार हूँ, जो तुम मुझे फांसी पर लटका कर अपने मुल्क की खिदमत करती। अब मैं कैसे कहूँ? उस दिन अगर कोई शहबाज से ये वादा ना करता। ये है वो लोग। काबली खान का चाचा मामू, उसका बाप उसकी माँ, और ये है सरदार खान। लोग जानते हो कि तुम्हें हमारे हजूर में किस लिए बुलाया गया है? आली जाए, ये सब अच्छी तरह जानते हैं। तुम्हारा काबली खान हमारे बेटे हलाकू को गिरफ्तार करके पाकिस्तान ले गया। हम किसी सूरत में भी जिंदा या मुर्दा काबली खान को चाहते हैं, और उसकी जिम्मेदारी तुम सब पर है। बोलो, ये जिम्मेदारी निभाने का वादा तुम में से कौन करता है? बोलो, बोलते क्यों नहीं? गुलजार खान, तुम हर गल नहीं, तुम जानते उसका अंजाम क्या होगा? चाहे कुछ भी हो, हमारा मुल्क गुलाम है, लेकिन जंग जारी है। मुझे काबली खान जैसे बेटे पर फख्र है। मैं उसके लिए अपनी जिंदगी कुर्बान कर सकता हूँ, लेकिन उसके रास्ते में रुकावट नहीं बन सकता। तो तुम लोगों में से कोई वादा करने के लिए तैयार नहीं? हरगिज़ नहीं। खुदा खान, तुम, हम तुम्हें अकलमंद समझते हैं। आलीजा, मैंने आपकी इताअत कबूल की, अपने मुल्क से गद्दारी करने का वादा नहीं किया। तुम्हारे इनकार का मतलब यह होगा कि तुम्हारी लाशों का यहाँ ढेर रखने के अलावा याकिस्तान में कत्लेआम का हुक्म कर दिया जाएगा। हमने जितना भी इलाका फतह किया है उसकी ईंट से ईंट बचा दी जाएगी। तीन लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। खामोश राजीव खान, समझ गए? ठीक है आलीजा। सिपाहियों, तैयार। आलीजा, आपके इशारे की देर। खान को जिंदा या मुर्दा आपके सामने पेश कर दिया जाएगा। हसीना, बेटी, ये तूने क्या किया? हसीना, काबली खान से तुम्हारा क्या रिश्ता है? सबसे करीबी रिश्ता, मेरी और उनकी शादी होने वाली थी। तो शायद हसीना को काबली खान पसंद नहीं? खुदा गवाह है,
हम औरतें पर्दे में रहती हैं, हमने एक दूसरे की कभी झलक भी नहीं देखी। क्यों अंधी माँ की बददुआएं लेती हो? मेरे बेटे ने ऐसी कौन सी दुश्मनी की है जो तुम उसकी जान लेने पर तुल गई हो? मेरी उनसे क्या दुश्मनी हो सकती है, लेकिन हजारों मासूम कत्ल हो जाएंगे, बेगुनाह औरतें जिनकी अस्मिते खुले बाजार लूट जाएंगे, उनको बचाने के लिए मैं अपनी जिंदगी तो क्या, अपने होने वाले शहर की जिंदगी भी कुर्बान कर सकती हूँ। हसीना, जब तक काबली खान जिंदा या मुर्दा हमारे हुजूर में पेश ना कर दिया जाए, तब तक ये लोग हिरासत में रहेंगे। इस कत्ल और खून को रोकने के लिए, याकिस्तान को बर्बादी से बचाने के लिए मैंने वादा किया कि मैं काबली खान को लेकर आऊंगी। तुमने मेरे मुल्क और कौम की क्या हालत कर दी? शरीफ लड़की जो जिंदगी भर कभी पर्दे से बाहर ना निकली, आज पहले खाने में नाच रही। क्या तुम्हारे सिवा मुझे याकिस्तान में गिरफ्तार करने वाला कोई है? सारा याकिस्तान तुम पर कुर्बान होने को तैयार था, तुम्हें गिरफ्तार करवाने या कत्ल करने पर नहीं। मैं तुम्हारी इज्जत करता, मैं तुम्हारे साथ शहबाज के पास चलने को तैयार। नहीं, अब हसीना इस कुर्बानी के लिए तैयार नहीं। क्यों? इसलिए कि मुझे तुम्हारी आजादी में याकिस्तान की आजादी नजर आ रही है, तुम्हारी जिंदगी में याकिस्तान की जिंदगी नजर आ रही है। हसीना, अब में आना, आप इस वक्त ऊपर न जाइए। हसीना, तुम काम में मसरूफ हो, आओ आज की रात के लिए अपने फ़राइज़ भूल जाओ। काबली खान तखलिया, तुमने हमारा हुक्म नहीं सुना? मैं इस वक्त आपका हुक्म सुनने का पाबंद नहीं हूं। क्यों? इसलिए कि आप नशे में हैं, और दूसरी बात यह है कि आप मेरी होने वाली बेगम के कमरे में हैं। होने वाली बेगम या आने वाली मौत? मौत? यह आपको कैसे मालूम हुआ? क्या बोलिए, चुप क्यों हो गए? आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं शहबाज की जासूस हूँ? क्या काबली खान जानता है? जी हाँ, मैं जानता हूँ, लेकिन ये भी जानना चाहता हूँ कि आपको कैसे मालूम हुआ? ये गद्दार है, शहबाज से मिला हुआ है। हसीना, गद्दार? अंजाम जानते हो? खूब जानता हूं हाकिम आला, फिक्र न कीजिए, मैं एक निहत्ते के खून से अपने हाथ नहीं रंगूंगा। हसीना, एक तलवार इन्हें भी देना। बड़े हाकिम होकर सिपाही जावेद खान बता रहे, ये हमारे दुश्मन शहबाज को।
हाकिम आला, यासीना शहबाज की जासूस है। जब मैं इसे कारवाखाने में गिरफ्तार करने आया तो काबिल खान ने मुझ पर हमला कर दिया। ये झूठ है, सरासर झूठ। यहाँ तमाशा दिखाने की जरूरत नहीं, अपने हाकिम आला पर हमला करना जुर्म है। लेकिन सिपाही साला ये गद्दार है। तुम अपने बयानात फौजी अदालत में पेश कर सकते हो। सिपाहियों, काबिल खान और असीना को गिरफ्तार कर लो। काबली खान का पैगाम लेकर आया होगा। देखो ये क्या है, पूरे काबली खान छावनी यारगंज में गिरफ्तार है, हमें उसे छुड़ाना होगा। लेकिन अजीज खान वह हमें छोड़ कर गया। ये ना भूलो कि काबली खान हमारा सरदार था, और देखते नहीं ये पैगाम खून से लिखा हुआ मालूम होता है। उसकी जान खतरे में, हमें उसे जरूर छुड़ाना होगा। आओ तुमने की तैयारी करो, आओ बेटा। हसीना के यूं परख जाने के बाद काबली खान को रास्ते से फौरन हटा देने के सिवा चारा न था। इसके लिए मैं आपको शहनशाह शहबाज की तरफ से मुबारकबाद देता हूँ। अब अगला कदम तुम्हारे शहनशाह की तरफ से उठने की देर है, हम इशारे का इंतजार करेंगे। अच्छा, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। आज बड़ी रौनक। बस सब आपकी नवाजिश है, आज बहुत दिनों के बाद ये थोड़े बहुत। अगर रौनक ना हो तो कोई और हसीना तो लाओ। क्या बताओ जनाब, हसीना जैसी लड़कियाँ कोई दांत पर थोड़ी उठती हैं। अगर आप ही हसीना को माफ कर दे तो बड़ी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, जासूस कभी माफ किए जा सकते? और गद्दार। गद्दार? ओ काबली खान। काबली खान और हसीना दोनों को सजाए मौत की जाएगी। कोई भी ऐसा जरा इधर आओ। मुझे ये नहीं चाहिए खान जी। अच्छा खासा है। हाँ अच्छा, गद्दा है, गद्दा। क्या करूं बेटू, गलती हो गई, माफ करना। मुझे पता नहीं खून तो नहीं मगर खून लग रहा है। ठंडा करो, ठंडा करो, थोड़ा काम की बात सुनो। अच्छा ठंडा की बोलो, हमारे साथ छावनी चल जाए। हाँ हाँ, अभी
नहीं। भाई, इस वक्त कहाँ जा रहे हो? अरे मैं अंदर जा रहा हूँ, आग लाया हूँ और तुम्हें पता नहीं जंग छिड़ने वाली है, सिपाही को काफी मजबूत बनाना है। सुभान अल्लाह, क्या कौम का ख्याल रखते हो, मगर अरशाद मियां हमारा हिस्सा। अरे भाई तुम्हारा हिस्सा, अंदर से होकर आता हूँ फिर देता हूँ। नहीं भाई, पहले हमारा हिस्सा यहाँ देते जाओ। तुम्हारा हिस्सा, तुम्हारा हिस्सा दे देता हूँ, तुम्हारा हिस्सा। अच्छा खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। खान की कोशिशों का नतीजा क्या हुआ? अली था, हमें ये उम्मीद भी न थी कि काबली खान शहजादे हलाकू को लेकर कैद खाने से भाग निकलेगा। उम्मीद ही न थी, दिमाग भी न था, ताकत भी न थी। एक कैदी वो काम कर गया, अगर तुम दोनों मिलकर करते तो आज हमारा बेटा हमारे साथ होता। अब जाबिर खान क्या कहता? जाबिर खान ने पैगाम भेजा है कि वो आपके हमले का मुंतजर है। कोहिस्तान जाबिर खान, रकीब खान हमें सबसे बड़ी दिलचस्पी अपने बेटे से है, कोहिस्तान से नहीं, जाबिर खान से नहीं। हमारे बेटे की जिंदगी खतरे में है, तुम समझ सकते हो हमारे बेटे पे क्या क्या बीत रही होगी। हमारे काबली खान से मिलने का इंतजाम करो। लेकिन आली जा, कौन जानता है कि इस वक्त काबली खान का है? जमीन के जिस कोने पर भी हो ढूंढ निकालो, जाओ। या हल्ला या हबीबी, मेरे दिल के करीबी, न जाना दूर कहीं दिल से मेरी जान। या हल्ला या हबीबी, मेरे दिल के करीबी, न जाना दूर कहीं दिल से मेरी जान।
या हबीबी वही साथी दमसाज वही है यार वही यार का अंदाज वही है फिर वही साथी दमसाज वही है यार वही यार का अंदाज वही है यहाँ लाला हबीबी मेरे दिल के करीबी न जाना दूर कहीं दिल कहीं भी जाऊँ या हला या हबीबी मेरे दिल के करीबी न जाना दूर कहीं दिल से मेरी जान या हबीबी पुकारा मौसम ये जवा है ऐसे में दीवानों को फुर्सत ही कहा है किससे पुकारा मौसम ये जवा है ऐसे में दीवानों को फुर्सत ही कहा है हिम्मत करने की किसी में जुहरत नहीं शहंशाह होंगे तुम अपने मुल्क के लेकिन जब तक तुम्हारे कदम याकिस्तान और कोहस्तान की सरजमीन पर हैं, हमारी नजर में तुम एक लुटेरे से ज्यादा नहीं काबली खान पर रहा मत हम इस मुलाकात का मकसद जानना चाहते हैं शाबाश काबली खान शाबाश कसम है हम अपने बेटे हलाकू की हमें तुम्हारी बहादुरी यहाँ खींच लाई हाँ हमारे बेटे हलाकू को हमारे हवाले कर देने का क्या सिला चाहती हो अगर हलाकू की रिहाई मंजूर हो तो हसीना से मुखातिब हसीना हसीना हमारी नजर में अगर ताए हम इसकी इतने दूर से नहीं आए क्या एक अदना मुस्लिम से मुखातिब हो हसीना अपने वतन के मजलूमों की जबान है उसकी हैसियत एक सफीर की है अगर गलत हो और हसीना को बराबरी का रुपा दे सकते हो तो बात आगे बढ़ाओ हमें हर चीज मंजूर नहीं तो फिर हमें भी मंजूर नहीं काबली खान छपड़ा हसीना को हसीना
हसीना वकीलान, हसीना से बात कर लो। बहुत बेहतर हसीना, शहबाज को अपना वलीहद हलाकू चाहिए। हलाकू को शहबाज के हवाले करने में तुम्हारी क्या शरायत? अगर आपको हलाकू चाहिए तो मेरे वतन को आजाद करना होगा, और जो गरीब याकिस्तानी आपके जुल्म का शिकार हुए हैं उनको हर जगह देना होगा। और पठानों के मुल्क पर कभी किसी हमलावर ने कदम रखा था, इसका भी निशान नहीं रहना चाहिए। यह नामुमकिन है। तो फिर आपके वली अहद की रिहाई भी नामुमकिन है। काबली खान, दिमाग से काम लो। हलाकू को हमारे हवाले कर दो, हम कोहिस्तान फतह करके तुम्हें वहां का सरदार बना देंगे। शहबाज, तुम हमारी तौहीन कर रहे हो। हम गद्दार नहीं है, हमारे मुल्क की सरदारी देने वाले हमारे हम वतन है, तुम नहीं हो। तो चंद दिनों में तुम्हारा मुल्क और बाकी तुम्हारे हम वतन हमारी एड़ी तरह के चल दिए जाएंगे। ये तुम्हारा ख्वाब है? ख्वाब? कबली खान, तुम्हारे हाथ में आला जाबिर खान गदर करने वाला है। उधर जाबिर खान का गदर और हमारा हमला, कोहिस्तान हमारी मुट्ठी में। कहो, हमारी पेशकश के बारे में क्या राय है? हम उसे नफरत और हकारत से ठुकराते हैं। हमारा फैसला भी सुन लो, कोहिस्तान पर कब्जा करते ही हमारा हुक्म कत्ले-आम होगा, और वो कत्ले-आम जारी रहेगा जब तक हलाकू को हमारे पास सही सलामत ना पहुंचे। और काबली खान, हमारे कदमों में अपना सर रखकर रहम की भीख ना मांगे। शहबाज, तुम्हें यह ख्वाब मुबारक हो, तुम जा सकते हो। अलविदा। अलविदा। अगर जाबिर खान बगावत कर ली और शहबाज की फौजें छावनी यारगन पहुंच गई तो समझ लो कि कोहिस्तान हमेशा के लिए गुलामी की जंजीरों में जकड़ दिया जाए। तो फिर क्या करना चाहिए? हमको किसी न किसी तरह छावनी यारगन पहुंचना चाहिए। आपकी छावनी में जाबिर खान बगावत करने वाला है, होशियार रहिए। मुर्दा बोल रहा है? जी नहीं, जिंदा बोल रहा हूँ। मैं इरशाद मियां, मैं इसको आगे बढ़ा दो। बगावत? ये कैसे हो सकता है? आज आधी रात को शहबाज छावनी यार जंग पर हमला करने वाला है। हाथ में आना, हम तबाह हो जाएंगे। हम तबाह नहीं होंगे, उसकी एक तरकीब है। वो क्या? दरवाजे खुले छोड़ दिए जाएंगे शहबाज के इस्तकबाल के लिए, और हम सबसे आगे होंगे। लेकिन सिपा सालार जंग बहादुर के रहते ये मुमकिन नहीं। और सिपा सालार जंग बहादुरी न रहे तो? बंदूक लेके आप मेरा साथ देंगे? हम तो हमेशा आपके साथ हैं। शाबाश, मुझे तुम लोगों से यही उम्मीद है। आगे कबली खान, तुम खबरदार, तुम हिरासत में हो। सिपाही, आपको इस छावनी से फौरन निकल जाना चाहिए। तुम्हारी तरह मैं इतना बुजदिल या गद्दार नहीं। उस जनाजे को देखकर ही मुझे शक हो गया था कि किसी की चाल है। इसमें कोई चाल नहीं, जाबिर खान बगावत करने वाला है और आपकी जान खतरे में। कोई सबूत? कौन है? ये क्या बदतमीजी है?
गद्दार। मेरे आज पूरे को क्या हुआ? जादे खाने से बेसालार जंग बहादुर को गिरफ्तार कर दिया है। तब तो हम रुक गए। नहीं, शहबाज किसी वक्त भी हमला कर सकता है। हमें उसे रोकना होगा। एक तरफ उसकी फौजें, एक तरफ हम जंग लोग। कोई परवाह नहीं। एक सच्चा वतन पर हजार लुटेरों उनके बराबर होता है। हम लड़ेंगे। हसीना, सबसे अहम काम तुम्हारे से बोले। मैं क्या कर सकती हूँ? कोहिस्तान में हमारी फौजियों और सरदार है, उन्हें खबर कर दो। लेकिन मैं, मेरी कौन सुनेगा? ये वर्दी उनके सिपा सरदार की, इसे तुम पहन लो, ये उनके लिए बहुत बड़ा सबूत है। जाओ। अजीज खान, तुम छावनी पर नजर रखो, अगर कोई भी नकली हरकत हो तो उसकी तरह मुझे देना। हम सरहद पर शहबाज को रोकने की कोशिश करते हैं, हमें पाक काटना है जब तक कि हमारी फौजें ना आ जाए। बहुत अच्छा, खुदा हाफिज़। अमान अल्लाह। हसीना, कोशिश ये करो कि शहबाज के छावनी में दाखिल होने से पहले तुम कोहिस्तानी फौजों के साथ छावनी यागन पहुंच जाओ। हो सकता है कि तुम्हारे लोग नहीं सकते। हम न रहे। नहीं, वादा करो तुम मेरा इंतजार करोगे। इंशाल्लाह, मैं मौत, शिकस्त और वक्त को उस वक्त तक टालता रहूंगा जब तक तुम और कोहिस्तानी फौज न पहुंच जाए। अच्छा, अलविदा। सिपे सालार जंग बहादुर की जिंदगी खतरे में। अजीज खान, जहां तक तुम लोगों से मुमकिन हो शहबाज को यही रोकने की कोशिश करो। काबली खान, जब तक हम लोगों की जान बेजान बाकी है हम शहबाज को आगे नहीं बढ़ने देंगे। शाबाश, अगर जिंदगी बाकी है तो फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। काबली खान, दरवाजे पर अंदर आना चाहता। कितने आदमी है उसके साथ? सिर्फ हलाकू। सिर्फ हलाकू? जी। आने दो। तुम जावेद खान से मिल सकते हो। चलो। मौत के मुंह में चले आए। जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर की तरफ भागता है, और जब चींटी की मौत आती है तो उसके पर निकल आते हैं। काबली खान, जंग बहादुर का असर देख रहे हो? कोई नई बात नहीं है, गद्दारों के हाथों वतन परस्तों का यही अंजाम होता है। तुम अपने अंजाम का ख्याल करो। मैं तो इस वक्त तुम्हारा अंजाम सोचकर यहां आया हूं। तुमने कभी ये भी सोचा है कि तुम्हारे शहंशाह शहबाज को सबसे पहले हमारे सिपा सालार की लाश नहीं चाहिए, कोहस्तान नहीं चाहिए, बल्कि उसको उसका बेटा हलाकू चाहिए। शहबाज को अगर उसका बेटा न मिला तो जानते हो तुम्हारा क्या हश्र होगा? कहते जाओ, कहते जाओ, खामोश क्यों हो गए?
छावनी यार गंज के दरवाजे पर तुम्हारी लाश लटकती होगी। काफी समझदार इंसान मालूम होते हो, इसलिए अपने साथ हलाकू को लाए हो? जी हाँ लाया हूँ, लेकिन लेकिन क्या? हलाकू की जिंदगी और तुम्हारी मौत दोनों मेरी मुट्ठी में है। सिपाहसालार जंग बहादुर को छोड़ दो, हलाकू तुम्हें मिल जाएगा। तुम हलाकू को छोड़ दोगे? इसमें कोई तुम्हारी चाल तो नहीं? पठान अपने कौल से कभी नहीं फिरता, एतबार ना हो तो आजमा कर देख लो। छोड़ दो इसे। और काबली खान के हवाले कर दो। काबली खान जंग बहादुर, बहुत बहुत शुक्रिया। गिरफ्तार कर लो इसे। काबली खान, ये तुमने क्या किया? हलाकू की जिंदगी के उस तुम अपनी जान भी बचा सकते थे। जंग बहादुर, काबली खान जाबिर खान जैसे गद्दार के वादे पर नहीं जीता है। अब भी तुम्हें जीने की उम्मीद बाकी है। इंशाल्लाह मेरा मुल्क भी आजाद रहेगा और मैं भी जिंदा रहूंगा। बंद दो इसे। अब्बा जान, अब्बा,
कहना तो तुम कहाँ हो? अपने अब्बा जान को वहीं रोको, वरना गोली तुम्हारे कलेजे के बाहर हो जाए। अब्बा जान, वहीं रुक जाइए, मेरी जान खतरे में। सिपाहियों को साथ ले जाकर तमाम मोर्चे संभाली। मैं उस वक्त तक शहबाज को बातों में लगा दूं। हलाकू को लेकर सामने आ जाओ। मैं कहता हूं हलाकू को लेकर सामने आओ। मैं तीन बार कहूंगा, हलाकू एक, हलाकू दो, हलाकू तीन। शहबाज, हमारा फरियाद कहाँ है? हमारा बेटा कहाँ है? तुम्हारा बेटा जिंदा और सही सलामत है, लेकिन लेकिन क्या? हमने जो शर्तें पेश की थी उनके पूरा होने का इंतजार है। शर्तें हटते हम कुछ नहीं सुनना चाहते, हम फाते हैं। फाते? भूल जाओ शहबाज, कोहस्तान को सर करना तुम्हारे लिए एक ख्वाब होगा। तुम जहां तक आए हो वहीं से वापस लौट जाओ। काबली खान, हलाकू को फौरन हमारे हवाले कर दो, वरना हम कत्लेआम का हुक्म देने पर मजबूर हो जाएंगे। शहबाज, ये याद रखो कि कत्लेआम का हुक्म देने के साथ सबसे पहले तुम्हें अपने बेटे हलाकू की लाश तड़पती नजर आएगी। कहो, हुक्म देते हो या हमारी शर्तें मंजूर करते हो? जब तक हमारा बेटा सही सलामत हमारे हवाले ना कर दिया जाए, हम कोई फैसला सुनाने के लिए तैयार नहीं। ठीक है, शायद बेटे से मिलकर तुम्हारा दिमाग दुरुस्त हो जाए। काबली खान तुम्हें यह मौका भी देता है। हसीना, हलाकू को ले आओ। शहबाज के हवाले कर। हलाकू, अब्बा जान, हलाकू देखिए। मेरे चाँद, तुम्हारी जुदाई में मेरी जिंदगी बेकार सी मालूम होने लगी थी। ये कोई खास शहाना जज्बा नहीं, हर बाप को अपने बेटे के बगैर जिंदगी बेमाने मालूम होती है। वो तो कहिए कि हलाकू की माँ नहीं, वरना उसने रो रो कर आंखें खो दी होगी। शहबाज, आज भी बेटे की मोहब्बत का जज्बा तुम्हारे दिल में मौजूद है। शहंशाह बनने से पहले इंसान बनो। जरा सोचो कि कितने बेटों को तुमने उनके माँ बाप से जुदा किया। अगर तुम्हारा बेटा, तुम्हारा लगते जिगर मेरे हाथों हलाक हो जाता। काबली खान, हम तुम्हारी तकरीर सुनना नहीं चाहते। ये तकरीरें नहीं, बल्कि इंसानियत की पुकार है। शहंशाह लोगों के दिलों का भी शहंशाह होता है। बसे बसाए घर उजाड़कर, बंजर जमीनों पर कब्जा कर, कोई शाह से शहंशाह नहीं बन जाता। काबली खान, हमारा हलाकू हमें वापस मिल गया। अब बस हम उस झंडे की जगह अपना झंडा लहराता देखना चाहते। अभी तक तुम्हारा नशा उतरा नहीं। अगर तुम्हारी नजर उस झंडे तक गई है तो अपने चारों तरफ भी देखो। क्या तुम्हारी मकाई है काबली खान? अपनी ताकत के दम से तो तुम भी यहां तक नहीं पहुंचे। कहो, फौजें दोनों तरफ तैयार हैं, अब क्या फैसला है? सोच में पड़ गए? शहबाज, जिस तरह तुम्हें अपना लख्ते जिगर प्यारा है, उसी तरह मुझे अपनी फौज का एक एक सिपाही। क्यों ना हम इस जंग का फैसला आपस में कर लें। काबली खान, अगर तुम हार गए तो कोहस्तान की बंजर जमीन और मेरी लाश पर तुम्हारा झंडा लहराएगा। शहबाज, अगर तुम हार गए
तो हमारा बेटा हमारी लाश और हमारी फौज लेकर मुल्क वापस लौट गया। मुझे मंजूर है। तैयारी करो, मेरी तलवार लाओ। नहीं काबली खान, नहीं, तुम्हारी हालत पहले ही नाजुक है। काबली खान, मुझे तैयार है, इसकी जरूरत थी। कत्ल खून मुझे पसंद नहीं है सरदार, खुदा पर भरोसा रखो, हम रह रास्त पर। अब्बा जान, काबली खान से लड़ने का मौका मुझे दीजिए। नहीं मेरे बेटे, याकिस्तान पर हमारा झंडा लहराए ना लहराए, शहबाज अपने बेटे की बाजी नहीं लगा सकता। काबली खान, हम तैयार हैं। ठहरो काबली खान, पहले मुझे तुम्हारे लिए दुआ कर लेने दो। जाओ, खुदा तुम्हें फतेह नसीब करे। आमीन। अंजाम याद रखना। जाओ, अपने अब्बा की लाश ले जाओ। यार वही का अंदाज वही है।